दालचीनी तेजपत्ता टुकड़े में काट के बनने दे रहे हैं। सौंफ, काली मिर्च, इलायची भून रहे हैं। तो हमने ये कूट लिए हैं मसाले को। अब इसमें डाल देते हैं इलायची और काली मिर्च कूटे हैं और सौंफ। तो इसमें अब इसको बॉईल होने देते हैं। हाई फ्लेम पे हम बॉईल होने देंगे। इसके बाद हम इसमें आप गुड़ भी डाल सकते हैं और या तो आप हनी भी डाल सकते हैं मीठा करने के लिए। और ये जो है इम्यूनिटी बढ़ाता है और सर्दी जुकाम जो होता है ख़त्म कर देता है एकदम से। तो ये बॉईल हो रहा है। अब इसमें हम गुड़ डाल देते हैं मीठे के लिए। और गुड़ भी हमारे सेहत के लिए बहुत लाभदायक है। तो गुड़ को हम उबालेंगे, मेल्ट होने तक उबालेंगे। मेल्ट हो चुका है। अब इसको हम कप में निकालते हैं। ये 2 कप हमने रेडी किए हैं। तो देखिए दोस्तों, तैयार है।